सो हेलो गाइस, फिर से आप सभी का एक नई वीडियो के अंदर बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस, आज की वीडियो के अंदर हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं लाभा का एक प्यारा सा मॉडल, जिसका मॉडल है लाभा A1 जोश। यहाँ पे आप सिंपली इसका डिज़ाइन सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर आपका इस मोबाइल को सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे, तो इस वीडियो को आप एंड तक देख सकते हैं। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है वासुदेव और आप देख रहे हैं टेक मोबाइल PC। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस मोबाइल आपको इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको उसका सारा कुछ यहाँ पे नाम वगैरह सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिसका नाम है लाभा A1 जोश। यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद गाइस, यहाँ पे आपको पीछे की तरफ यहाँ पे आपको उस पीछे की तरफ डिजाइन मिल जाता है और यहाँ पे लिखा है कि ये जो वाला ये 3 डे यहाँ पे उसका बैटरी बैकअप रहेगा। तो इस मोबाइल को करते हैं सिंपली इस तरह से बैक कर देंगे। उसके बाद इसको ऐसे फोल्डिंग करेंगे और इसको मोबाइल को इस तरह से निकाल देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल निकल के आ गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको सामने की तरफ एक स्टिकर देखने को मिलेगा, इसको मैं नहीं खोल सकता। उसके बाद बैक साइड तो खोल ही सकते हैं। इसको बैक साइड खोल के आपको दिखा देता हूँ ये किस तरह का ये आपको बैटरी देखने को मिलेगा। तो ये 1000 mAh का बैटरी शायद होगा, इसको खोलने देखने को बाद में पता चलेगा। यहाँ पे आपको एक चार्जर भी देखने को मिल जाता है और ये रहा हमारा जो बैटरी है। ये जो बैटरी mAh है ये 800 mAh का है, मैंने तो 1000 का कह दिया था, लेकिन ये बता रहा है कि आपको ये जो बैटरी आपको 3 दिन ये बैटरी बैकअप आपको देगा। तो इस मोबाइल में इनपुट करेंगे और देखेंगे। तो स्टिकर को तो खोलना ही पड़ेगा ना, तो इसको खोल लेते हैं। इस तरह से हम इसे ड्रैग करेंगे, खोल लेंगे और यहाँ पे ऐसे चिपका देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका डिस्प्ले आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। इसका जो कीबोर्ड गैस यहाँ पे आपको बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस बैटरी को लगाते हैं और करते हैं इस मोबाइल को ऑन। इसको इस तरह से लगा देंगे और यहाँ पे इस बटन को ओके करेंगे। तो ये जो हमारा लाभा है ये ऑन होते जा रहा है। इसका साउंड देख सकते हैं ये कितना प्रीमियम साउंड है। उसके बाद यहाँ पे हम लैंग्वेज पे ओके कर देंगे, डन, ये हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारा सेट है ये बूट हो चुका है। तो इस तरह से आप लाभा A1 खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं, काफ़ी अच्छा मोबाइल है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको पीछे की तरफ इस तरह का लुक देखने को मिलेगा, आगे की तरफ भी है आपको अच्छा देखने को ही मिल जाता है। तो आपको यूज करने के लिए आपको पकड़ने में भी थोड़ा अच्छा रहेगा। तो डेफिनेटली इस मोबाइल को आप खरीद सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो को नीचे मिल जाएगा।